अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आज हम यहाँ मौजूद हैं एचएफ कैटल फार्म में और हमें ख़वाबाई बकरों के खांसी के हवाले से दवाइयाँ और इनके मेडिकेशंस के हवाले से बताएंगे हमें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वजाद भाई, कैसे हैं आप? ठीक अल्लाह है, का शुक्र, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। वजाद भाई, असल में इस बकरी को थोड़ी खांसी हो गई है। हम्म। वैसे तो ये वैक्सीन हुई हुई है पीपीआर। हम्म। होता ये है कि जब ये मौसम चेंज होता है ना, दिन में गर्मी और जो रात के अंदर है ठंड हो जाती है, जैसे खुनकी वगैरह हो जाती है। अब सही। इसको थोड़ी सी खांसी है, तो इसको ये होता है कि टाइम टू टाइम ये करती है खांसी। तो उसके लिए ये होता है कि सबसे पहले जो खांसी होती है ना, जैसे हम्म। बलगमी खांसी होती है, एक होती है हल्की, इसको थोड़ी बलगमी है। सही। तो उसके लिए हम ये एन और एक इंजेक्शन आता है, ये एनरो का इसमें फार्मूला होता है। सही। 10% होता है इसमें, 20% आता है, एक 10%। क्योंकि ठीक। ये एज में कम है और अभी ठीक। हम इसको पहले ट्रीटमेंट स्टार्ट कर रहे हैं, क्योंकि पहले इसको किया नहीं है। तो सही। 10% वाला सही रहता है एनरो। ठीक है ना? सही। तो हम ये इंजेक्शन इसको 1 सीसी ठीक। सुबह और 1 सीसी शाम में ये सही। इंजेक्शन इसको लगाएंगे, तो ये सेट हो जाएगी। और कोशिश करेंगे कि इसको हरा ठंडी चीज़ें जो होती हैं ना, वो इसको ना दें हम। ठीक। ठीक है। देन उसके बाद जो होती है ना, हमारे पास एक ये नया फार्मूला आया है अभी, शुरू हम्म। हुआ है, सिलाइन लेक्चूरी। और ये फार्मूला सही। बहुत अच्छा है कफ़ के लिए। और सही। बड़े जानवरों में और उसमें पानी में मिला के इनको हम देते हैं कफ़ के लिए। सही। ये भी, फिर इसके अलावा ये जानवरों का कफ सिरप होता है, ये भी आप देख लें। ये भी सही। इस्तेमाल कराते हैं, तकरीबन 20 ml जो होता है वो इस्तेमाल कराते हैं। लेकिन मैं ठीक। अभी फ़िलहाल इंजेक्शन लगाऊंगा। ये मैं सेलाइन इलेक्चुरी जो है ये मैं पिला चुका हूँ इनको। ठीक है। तो सही। अभी मैं इनको इंजेक्शन लगाऊंगा आपके सामने भर के। अच्छा, और ठीक ये है। भी बताएं ये कितने दिन मतलब हम इसको इसको करेंगे ट्रीटमेंट? तकरीबन, इसको अगर हम जो है ना 3 दिन इंजेक्शन लगाएंगे और ये चीज़ें लगाएंगे ना, तो इसकी खांसी कम हो जाएगी। चलें, तो ठीक। हमें जो होता है इस चीज़ का देखना पड़ता है इसमें, कि इंजेक्शन जो है वो हमें अभी 1 ml के बराबर हम इसमें इस्तेमाल करेंगे इंजेक्शन। ये सही। है इंजेक्शन। अगर आप इंजेक्शन लगाते हुए आप ये ध्यान कर लें कि इंजेक्शन जो है वो लगा के आप इसमें एयर बबल रिमूव कर लें। ठीक है ना? ये देखिए एयर ठीक। बबल रिमूव हो गया इसका। ठीक है। और ये बजाज भाई, ये इंजेक्शन है। हम्म। ये हम पकड़ेंगे बकरी को। अमूमन हमारा ये स्टाइल है, हमने बकरी को पकड़ा। ठीक है ना? ठीक। अमूमन हम इनकी गर्दन पे इधर इंजेक्शन लगाते हैं। ठीक है। तो ये हमने पकड़ा ये इंजेक्शन, ये निडल, इसकी गर्दन हमने ऐसे करी, ये निडल चली गई इसके बिल्कुल इंट्रामस्कुलर, खींच के देख लिया, नस में तो नहीं गई। सही। फिर हमने इसको ये इंजेक्ट कर दिया। ठीक। इंजेक्ट करने के बाद हमने थोड़ा इसको रब कर दिया। सही। ठीक है। ये हो गया। ठीक। तो बस ये बकरी आपके सामने एक्टिव है, कोई ज़्यादा ठीक। इशू नहीं है। सही। तो इंशाल्लाह और भी आपको ट्रीटमेंट फिर नेक्स्ट में मैं बताऊंगा आपको। इंशाल्लाह।